नमस्कार, मैं अशोक प्रजापति आप सभी का सुदर्शन जनरल स्टोर तलात्री जिला पालघर महाराष्ट्र में हार्दिक स्वागत करता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये वेल्डिंग करने का हेलमेट है। ये वेल्डिंग करने का हेलमेट अच्छी कंपनी का हमारे शॉप के ऊपर उपलब्ध हो चुका है। आप देख सकते हैं, इसको इस तरह से आप अपने चेहरे के ऊपर लगा सकते हैं। चेहरे पे लगाने के बाद में आपका ये पूरा चेहरा सेफ हो जाएगा। वेल्डिंग का आपको आंख पे भी असर नहीं पड़ेगा, इसकी कोई चिंता नहीं है। या लोखंड का टुकड़ा आपके शरीर पे जो उड़ता है, इससे आपका पूरा चेहरा बचा रहेगा। तो ये वेल्डिंग का हेलमेट हमारे शॉप के ऊपर उपलब्ध हो चुका है। तो आप आइए, कम से कम रेट में आपको रिजनेबल रेट में हमारे शॉप पर मिल जाएगा। धन्यवाद।